स्वागत है आप सभी का। 9 बज रहे हैं और आप देख रहे हैं सिटी एट 9। आगाज करेंगे बुलेटिन का इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। कफ सिरप कांड में बहुत बड़ा एक्शन लिया गया है। छिंदवाड़ा पुलिस ने दवा कंपनी के मालिक रंगनाथन को चेन्नई से गिरफ्तार कर लिया है। इसके साथ ही पुलिस ने कंपनी के सारे दस्तावेजों को भी जब्त कर लिया है। आरोपी की आज चेन्नई कोर्ट में पेशी होगी और ट्रांजिट रिमांड के बाद उसे छिंदवाड़ा लाया जाएगा। बता दें कि आरोपी रंगनाथन ने अपने मोबाइल भी बंद कर दिए थे, तो पुलिस ने साइबर सेल की मदद से रंगनाथन को ढूंढा है। परिवार के मोबाइल को भी ट्रेस किया गया और उसके बाद रंगनाथन की गिरफ्तारी चेन्नई से हुई है। तो लगातार सरकार एक्शन मोड में नजर आ रही है। श्रीसन फार्मा कंपनी के मालिक को गिरफ्तार किया गया है चेन्नई से। काफी समय से रंगनाथन फरार चल रहा था, या यूं कहें कि अंडरग्राउंड चल रहा था। फोन को भी बंद कर दिया था, लेकिन आईटी सेल की मदद से उनके परिवार के फोन को ट्रेस किया गया और फिर चेन्नई से गिरफ्तारी हुई है श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के मालिक रंगनाथन, जिनकी कंपनी से कोल्ड ड्रिफ्ट का सिरप मैन्युफैक्चर किया जा रहा था। तो पहले डॉक्टर की गिरफ्तारी हुई, डॉक्टर प्रवीण सोनी, जिसके द्वारा ये दवाएं प्रिस्क्राइब की गई। उनके भतीजे राजेश की भी गिरफ्तारी हुई। अब श्रीसन फार्मा कंपनी के मालिक को भी गिरफ्तार कर लिया गया है और कई अन्य लोगों पर भी कार्रवाई की जा रही है। पूरे प्रदेश में कोल्ड ड्रिफ्ट जैसे कफ सिरप बैन कर दिए गए हैं और सरकार अब एक्शन मोड पे नजर आ रही है। छिंदवाड़ा में बता दें कि एक और बच्चे की मौत हुई है। 3 साल के मासूम की किडनी फेल होने की वजह से नागपुर में मौत हुई है और छिंदवाड़ा केवल अकेले में बच्चों की मौत का आंकड़ा 19 पहुंच गया है, जो कि काफी ज्यादा गंभीर है। और इस पूरे मामले में एक्शन लेते हुए अब सरकार ने कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप के मैन्युफैक्चरर श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के मालिक रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया है। चेन्नई में उसे ट्रांजिट रिमांड आज कोर्ट में पेशी के बाद दी जाएगी, जिसके बाद उसे छिंदवाड़ा लिया जाएगा और फिर छिंदवाड़ा में एक बार फिर से रिमांड लेने के बाद छिंदवाड़ा में पेशी होगी। छिंदवाड़ा में फिर कार्रवाई शुरू की जाएगी। तो ट्रांजिट रिमांड लेने के बाद छिंदवाड़ा आ सकता है। आज कोर्ट में पेशी है फार्मास्यूटिकल कंपनी के मालिक रंगनाथन की, और जब ट्रांजिट रिमांड मिल जाएगा पुलिस को तो फिर मध्य प्रदेश पुलिस को सौंप दिया जाएगा। मध्य प्रदेश पुलिस छिंदवाड़ा रंगनाथन को लेके आएगी, जिससे कि पूछताछ होगी कि आखिरकार कब से ये जहरीला कफ सिरप उसकी कंपनी में बन रहा था। ये भी जानकारी आपको दे दें कि श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी एक बार पहले भी बैन हो चुकी है। बावजूद इसके दूसरे नाम से इस कंपनी को लाइसेंस निरस्त कराया गया और फिर से शुरू किया गया। तो ये कई ऐसे बड़े अहम सवाल हैं जो कि उससे पूछे जाएंगे, और कितनी ऐसी दवाएं हैं जो कि जहरीली हैं और कितने ऐसे सॉल्ट हैं जो कि इसकी कंपनी में यूज़ हो रहे हैं, ये सब पूछताछ की जाएगी और ये कार्रवाई लंबी चलेगी। और इतना ही नहीं, आपको बता दें कि इस पर, जिसका नाम रंगनाथन है, कई बड़े धाराओं में केस भी दर्ज हो सकते हैं और कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो सकती है। तो चलिए, अब हमारे साथ भोपाल से हमारे सहयोगी शैलेंद्र भदौरिया जुड़ गए हैं, छिंदवाड़ा से वासु चौरे जुड़ गए हैं और साथ ही राजेश करमेले कुछ ही देर में जुड़ेंगे हमारे साथ। शैलेंद्र, सबसे पहले रुख करते हैं आप ही का छिंदवाड़ा से। वासु, आपके पास में आऊंगी तुरंत ही, क्योंकि छिंदवाड़ा में एक और बच्चे की मौत हो गई है। शैलेंद्र, लगातार हम देख रहे हैं भोपाल में भी कई मासूमों की मौत हुई है और कई अभी भी जूझ रहे हैं मौत और जिंदगी के बीच में। मध्य प्रदेश पुलिस की ये कार्रवाई कितनी बड़ी सफलता है, जैसे कि ट्रेस किया गया मालिक के कंपनी को और फिर उस तक पहुंचा। आज कोर्ट में उसकी पेशी है, ट्रांजिट रिमांड मिल सकती है, फिर छिंदवाड़ा उसे लाया जाएगा। क्या पूछताछ होगी, कैसे कार्रवाई होगी शैलेंद्र? बिल्कुल जहरीले कफ सिरप में एक बड़ी कार्रवाई से मान सकते हैं, क्योंकि मुख्य आरोपी जो है वो रंगनाथन गोविंदन की गिरफ्तारी हुई है। रात को 1:30 बजे के आसपास मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से गठित एसआईटी की टीम जो चेन्नई में कई दिन से डेरा डाले हुए थी, उसने ये गिरफ्तारी की है और निश्चित तौर पर आज उसको चेन्नई के कोर्ट में पेश किया जाएगा। वहां से उसकी ट्रांजिट रिमांड ली जाएगी, उसके बाद छिंदवाड़ा लेकर आया जाएगा। छिंदवाड़ा में भी फिर उसको कोर्ट में पेश करके फिर उसकी पुलिस रिमांड मांगी जाएगी। अब देखना होगा कितने दिन की पुलिस रिमांड की डिमांड जो है वो यहाँ टीम करती है।
तकरीबन 3 से 4 दिन की संभवतः ये रिमांड ली जाएगी और उसके बाद उससे पूछताछ की जाएगी कि आखिर कब से ये जो जहरीला कफ सिरप है उसका निर्माण कर रहा है। हालांकि इसी कंपनी के बारे में बताऊं कि 2011 में ये नई कंपनी शुरू की थी। इसके पहले 1990 में कंपनी जो शुरू की गई थी वो 2009 में सरकार की तरफ से बैन कर दी गई थी, क्योंकि इनके सैंपल भी फैले हुए थे और पर्याप्त दस्तावेज नहीं थे। लेकिन 2011 के बाद फिर से इन्होंने एक नए नाम से काम का जो है वो शुरू कर दिया था। और जिस तरीके से जो डॉक्टर की गिरफ्तारी हुई है उसने खुद इस बात को स्वीकारा है कि 10 साल से वो इस कफ सिरप को लगातार बच्चों को प्रिस्क्राइब कर रहा था। तो क्या 10 साल पहले से ये जो कंटेंट है वो परोसा जा रहा था, बच्चों को दिया जा रहा था, या फिर जिस लॉट जो मार्केट में आया और उसके चलते बच्चों की मौत हुई। 19 बच्चे जो है छिंदवाड़ा के अभी तक दम तोड़ चुके हैं। 2 बच्चे जो है वो बैतूल के रहने वाले हैं जिन्होंने दम तोड़ा है। तो कुल 21 बच्चों की जो मौत हुई है वो एक ही महीने के अंदर हुई है। यानी संभवतः ये कयास भी लगाया जा रहा है कि एक लॉट जो कहीं ना कहीं जिसमें डीईजी की मात्रा 48% बताई जा रही है, उसी डीईजी के अधिक होने से बच्चों की किडनी फैल हुई और उसके बाद एक के बाद एक मौत होती जा रही है। अभी हालांकि 8 बच्चे अभी भी नागपुर में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। आपके पास लौटूंगी। हमारे पास छिंदवाड़ा से वासु चौरे भी जुड़े हुए हैं। छिंदवाड़ा में बच्चों की मौतें 19 हो गई है वासु, और जब पहली मौत हुई थी तब से न्यूज़ 18 लगातार इस खबर को प्रमुखता से दिखा रहा है, सवाल खड़े कर रहा है कि प्रशासन आखिरकार किसी तरह का कदम क्यों नहीं उठा रही है। प्रशासन ने देरी तो की है, ये हम सभी मानते हैं, क्योंकि पहले भी जब ये मामले सामने लगे तो स्वास्थ्य मंत्री ने साफ इनकार कर दिया कि कफ सिरप तो हो ही नहीं सकता इनकी मौत का कारण, और अब एक्शन ताबड़तोड़ लिया जा रहा है। तो जिम्मेदारी जो है सरकार की भी रही है कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में। बिल्कुल सही बात है। देखिए, सरकार हो, प्रशासन हो, एडमिनिस्ट्रेशन हो, इन सबकी जिम्मेदारी होती है कि जो दवाएं बढ़ रही हैं या दवाएं जो मध्य प्रदेश में आ रही हैं, शहर में आ रही हैं, छिंदवाड़ा में आ रही हैं, बैतूल में आ रही हैं, भोपाल में आ रही हैं, उनकी सही जांच हो, वो अमानक दवाएं ना हो, मिलावट दवाएं ना हो। नहीं तो क्या होता है वो हम देख रहे हैं, कफ सिरप कफन सिरप बन चुका है। एक के बाद एक 21 बच्चे जो हैं वो काल की गाल में समा चुके हैं। परिजनों का बुरा हाल है। छिंदवाड़ा में दहशत का माहौल है, मध्य प्रदेश में दहशत का माहौल है, देश में दहशत का माहौल है, और अभी भी इस सिरप के कितने और साइड इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे ये कोई कह नहीं सकता। जो हमें जानकारी मिल रही है सोर्सेस के हवाले से, 5-6 बच्चे अभी भी जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। इसकी जिम्मेदारी लेने वाला कौन है, ये बड़ा सवाल जो है वो खड़ा होता है। हालांकि शैलेंद्र ने बड़ा अपडेट दिया कि किस तरीके से कंपनी फर्जी तरीके से चल रही थी। एक बार कंपनी को निरस्त कर दिया गया, उसके बाद दूसरे नाम से इन्होंने फिर अपनी दुकान खोल ली और फिर अपनी दुकान खोल के वही फर्जी काम करते रहे, फर्जी सिरप, फर्जी दवाइयां बनाते रहे, मिलावट करते रहे, कफ सिरप बना दिया, बांट दिया, चंद पैसों का मुनाफा कमाने के लिए लाखों। हमारा स्वास्थ्य विभाग ही जिम्मेदार है, उनको जानकारी होती है किस तरह से मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है दवाइयां, किन सॉल्ट का इस्तेमाल हो रहा है, कौन सी कंपनी फर्जी है, कौन सी कंपनी बैन है, फिर भी चल रही है। ये तमाम जानकारी होने के बावजूद इस तरह की लापरवाही सामने आई है, क्योंकि जिन बच्चों की मौतें हुई हैं वो वापस नहीं आने वाले हैं और इसका असर उनके परिवार वालों को पड़ेगा। क्योंकि ये तो सिर्फ कार्रवाई की बात है और कार्रवाई के बाद कुछ समय बाद तक बात गुम भी हो जाएगी, लेकिन ये बच्चे वापस नहीं लौटेंगे। आपके पास लौटूंगी। छिंदवाड़ा से राजेश करमेले भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राजेश, आज जो है पेश होगी कोर्ट में पेश किया जाएगा शीर्षंस फार्मा कंपनी के जो मालिक हैं, और फिर आज छिंदवाड़ा कब तक आ सकते हैं? छिंदवाड़ा आएंगे तो वहां पे फिर से एक बार उनकी पेशी होगी और उन्हें रिमांड मिलेगी, तो पूछताछ किस तरह से होगी? राजेश, देखिए, अभी जो हमारी सूत्रों से बात हुई है उनका कहना है, पुलिस सूत्रों का, कि अभी वहां पे फॉर्मेलिटी होनी है। रंगनाथन की जो गिरफ्तारी हुई है वहां पे डॉक्यूमेंट की फॉर्मेलिटी होनी है, तकरीबन दिन भर का समय लगेगा, उसके बाद वो वहां से रवाना होंगे। जो तमाम दस्तावेज थे वो जब्त किए जा चुके हैं। जो एसआईटी की टीम यहां से गई थी उनका कहना है कि बहुत नाटकीय तरीके से इनको पकड़ा गया है, मोबाइल स्विच ऑफ थे, साइबर सेल की मदद ली गई है। चूंकि लैंग्वेज प्रॉब्लम वहां है, बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ा, उनके परिवार के सदस्यों का फोन ट्रेस किया गया, उसके बाद वहां तक पुलिस पहुंची। अभी फिलहाल जो है डॉक्यूमेंट की जो सारी फॉर्मेलिटी है वो पूरी की जा रही है, उसके बाद उनको वहां से लाने की प्रोसेस शुरू होगी और रात में शायद वो निकले। ये टीम रात में निकलेगी, हो सकता है कि सुबह सुबह टीम ये पहुंचेगी, ऐसी जानकारी हमें मिल रही है। जी राजेश, कंपनी तो बहुत सारी हैं, ये तो श्रीसंस कंपनी की बात होगी, कासेंस कंपनी की बात की जा रही थी, ऐसी तो कई फार्मास्यूटिकल कंपनी है जो कि लगातार धड़ल्ले से इस तरह के दवाइयां जहरीली बना रही हैं। आप लोगों का बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो ये तमाम कार्रवाई करने की बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे स्वास्थ्य विभाग को अब एक्शन मोड में आने की ज़रूरत है और अब सतर्क होने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए, कफ सिरप कांड पर गरमाई सियासत को
अब लेकर कांग्रेस का कैंडल मार्च शुरू हो गया है। प्रदेश में आज कांग्रेस कैंडल मार्च निकालेगी, मामले को जनता के बीच ले जाने की कवायद करेगी। तो सियासत होना तो देखिए जरूरी है हर मामले पर हमारे देश में, और अब कांग्रेस कैंडल मार्च निकालने की बात कह रही है। कब सिर्फ कान पर कैंडल मार्च निकाला जाएगा और प्रदेश में आज कांग्रेस कैंडल मार्च निकालेगी और मामले को जनता के बीच ले जाने की कवायद करेगी। बेहतरी इससे ये होता कि सभी फार्मास्यूटिकल कंपनीज पर एक्शन लिया जाता, उसके बारे में बात किया जाता, क्योंकि बतौर अपोजिशन आपकी भी ये जिम्मेदारी है कि आप इस मुद्दे को उठाते बेबाक तरीके से, क्योंकि कैंडल मार्च निकाले जाने से कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। हालांकि चलिए एक कदम अपोजिशन की तरफ से कि कैंडल मार्च निकाल रहे हैं, ठीक है, अच्छा बात है, और लोगों के बीच जाकर कवायद करेंगे। तो कांग्रेस आज ये कैंडल मार्च निकालने जा रही है। तो भोपाल से खबर है, जहां लोकायुक्त